हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस। सब्सक्राइब एंड लाइक बटन हर हाल में दबाना। आज हम लोग करने जा रहे हैं इन्फिनिक्स हॉट 50 प्रो प्लस की अनबॉक्सिंग। आप जैसे जानते तो होंगे, मेरे को नवीद नाम है मेरा। मेरी फर्स्ट वीडियो है किसी मोबाइल की अनबॉक्सिंग करते हुए, बनाते हुए। तो एक्चुअली आप मुझे बहुत प्यार देंगे, तो चले शुरू करते हैं हम इस मोबाइल की अनबॉक्सिंग। फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसका बॉक्स खोलते हैं। इसमें दिए है 8+8 GB की रैम और 256 GB की इंटरनल स्टोरेज। ये मोबाइल बहुत ही ज़्यादा स्लिम, बहुत ज़्यादा स्मूथ कर्व डिस्प्ले में इन्फिनिक्स वालों ने बनाया। फर्स्ट टाइम लाइफ में कोई अच्छी चीज़ बना कर दी और बहुत ही कम रेट में, ओनली 60,000 के अंदर इन लोगों ने लॉन्च किया ये मोबाइल। इसमें हमें बॉक्स में मिलता है चार्जर 33 वाट का और